रिसेंटली मेरी 2 सब्सक्राइबर ने मुझे मेरी ये वीडियो की कमेंट में बताया है कि ब्रो टेक्स्ट और इमेज यूज करने में जो साउंड इफेक्ट यूज किया उसके ऊपर एक वीडियो बना दो प्लीज। और मैं अपनी सब्सक्राइबर की बात को कैसे नजरअंदाज कर सकता हूँ, तो ये रहा कुछ साउंड इफेक्ट्स जो मैंने पिछले वीडियो में यूज किया था। इन साउंड इफेक्ट्स को सीधा मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हो। मेरे चैनल की अबाउट सेक्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, जाके डाउनलोड कर सकते हो। बाकी मेरे पास इस साउंड इफेक्ट्स का पूरा पैक है। इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए तो कमेंट में बता देना।